ये भाइयों, ये मधुमक्खी लगता है अपने झुंड से अलग हो गई है। ये मधुमक्खी की मकड़ा है बहन चो, तो मकड़ा है बहन का लौड़ा, लगता तो ऐसा ही है। रुको भाई, ये मकड़ा है, ये भी मुझको ये बहुत तंग किया। ये है सॉरी, ये मधुमक्खी ही है, लगता है ये अपने झुंड से अलग हो गया है। अभी मैंने जब इसको देखना के लिए उठा तो ये मुझ पर झपट पड़ा, फिर वहाँ जाके बैठा, इसलिए मैं वहाँ नहीं जा सकता हूँ गाइस। देखो जाऊँगा तो क्या होगा, देखना। एक मिनट, देखो यहीं वहीं बढ़ूंगा इसके मुझ पे। ओ ये तो उधर घूम गया। देखो देखो देखो, ये कैसे करेगा, कैसे कर रहा है। अरे लगता है मेरे को ही देख रहा है, मेरे को ही देख रहा है। अरे बाप रे, क्या हो रहा है इसको। देखो गाइस, ये कैसा दिखता है। ये नीचे देख रहा है, ये काट लेता है तो फूल जाता है भाई, बहुत खतरनाक है ये। मधुमक्खी है गाइस ने, सब भाई बहन को दिया, भाई से लगता है लड़ाई हो गया होगा तो यहाँ आ गया एकांत में। अभी ठीक है, अभी ठीक, अभी तब तक तो मेरे को परेशान कर दिया।